الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. برادران اسلام، دینی اور ملی بھائیو، دوستو اور ساتھیو، یہ ماہ شعبان کا اختتام ہے. 1442 ہجری کے رمضان کی آمد کا انتظار ہے. اللہ رب العالمین ماہ رمضان کے حقوق ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور روزہ رکھنے اور صیام کی پابندی کرنے کا عزم بالجزم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیو، دوستو اور ساتھیو، آج بہت سے لوگ وسیلہ کی تلاش میں نگر نگر، ڈگر ڈگر گھومتے اور چکر لگاتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ روزہ قرب الہی کا وسیلہ ہے، جنت پانے کا ذریعہ ہے، اور باب الریان میں داخلہ پانے کا واسطہ ہے. اس لیے میرے بھائیو، یہ چند روزے کے فضائل بیان کیے جا رہے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کے دلوں کو روزہ رکھنے کے لیے تیار کر دے. چنانچہ یہ بات روزے دار کو جان کر بڑی مسرت اور خوشی ہوگی کہ روزہ صرف اور صرف رب کائنات کے لیے ہے. اسی لیے رب کائنات ہی اس کا اجر، ثواب اور بدلہ عطا فرمائے گا. صحیح بخاری کی 1894 اور صحیح مسلم کی 1151، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی روایت ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کل عمل ابن آدم لہ الحسنہ بعشر امثالہا الى 700 ضعف، قال اللہ عز و جل: للصیام فإنه لی وانا اجزی به، انه ترك شهوته وطعامه وشرابه من اجلی. حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے ہر عمل کا بدلہ 10 گنا ہے، اور 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک ہے. اللہ رب العالمین نے بیان کیا سوائے روزہ کے، کیونکہ روزہ میرے لیے ہے، میں ہی اس روزے کا بدلہ دوں گا. کیونکہ روزے دار نے شہوت کو چھوڑا، کھانے کو چھوڑا، پینے کو چھوڑا، کس کے لیے؟ رب کائنات کے لیے. اس لیے رب کائنات ہی اس کا اجر، ثواب اور بے انتہا بدلہ عطا فرمائے گا. ابن رجب اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ الاعمال کلها تضاعف بعشر امثالها الى 700 ضعف، تمام اعمال 1 سے لے کر 10 اور 10 سے 700 گنا تک اجر اور ثواب کا مستحق ہے سوائے روزہ کے، کیونکہ روزے کا اجر لیمیٹڈ نہیں ہے اور نہ کسی عدد معین کے ساتھ ہے، بلکہ اللہ رب العالمین بے انتہا اجر دے گا. کیوں؟ سبب کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ صیام کا تعلق صبر سے ہے، اور صبر کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا: انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، سورۃ الزمر آیت نمبر 10، کہ صبر کرنے والوں کو بغیر حساب کے اجر دیا جائے گا. اللہ اکبر. اسی طرح سے صحیح بخاری کی 7538 نمبر کی روایت ہے: لکل عمل کفارہ، ہر عمل کا کفارہ ہے،
वसौमली वाना अज़ी भी, और रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा, मैं ही इसका बदला दूंगा, मैं ही इसका बदला दूंगा। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का बयान है। नंबर दो, रोजेदार को दो खुशियां मुयस्सर होती हैं, जैसा कि सही बुखारी की 1904 नंबर, मुस्लिम की 1151 नंबर है हदीस। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिस्साइम फरहतान यफरहुहुमा, रोजेदार के लिए दो खुशियां हैं, ये दोनों खुशियां रोजेदार को मुयस्सर होती हैं। कब कब? इदा अफ्तरा फरह बिफित्रही, जब इफ्तारी करता है, फरहत व इंबिसात और खुशी और मुसर्रत से उसका दिल बिल्कुल मुअज्जज़न हो जाता है। वइदा लकिया रब्बहु तबारक व तआला फरह बिसौमिही, और जब रब्बे कायनात से मुलाकात करेगा बंदा और अपने आमाल के अजर व सवाब में सबसे बड़ा अजर व सवाब रोजे का देखेगा, तो रोजे को देख करके बड़ा खुश होगा, बड़ा खुश होगा, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा तुकद्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह हुवा खैरन व अअज़म अजरा, सूरतुल मुज़म्मिल आयत नंबर 20 है, कि तुम अपने लिए जो कुछ आगे भेज रहे हो अल्लाह के पास उसको जरूर पाओगे, और वो बेहतर और बहुत ही बड़े अजर के साथ। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिम मा अमलत मिन खैरिन मुहदरा, सूरह आल इमरान आयत नंबर 30। वो दिन होगा जब हर शख्स अपने नेकी को हाजिर पाएगा, रोजा देखेगा तो खुश हो जाएगा कि हमने जो दुनिया में रोजा रखा था, अल्लाह ने हमारे सामने रोजे का अजर व सवाब पेश कर दिया है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल ज़लज़ला की आयत नंबर 7 में बयान किया, फमन यअमल मिसक़ाला ज़र्रतिन खैरन यरा, जिसने भी जर्रा बराबर नेकी का काम किया है वो जरूर अल्लाह की बारगाह में देख लेगा। नंबर 3, आदमी फजर से लेकर मगरिब तक बिल्कुल ही भूखा और प्यासा रहता है, तो उसके पेट खाली होने की वजह से एक बू पैदा होती है। आम तौर पर उसे लोग नापसंद करते हैं, लेकिन रब्बे कायनात को वो बू भी महबूब है, मुश्क और अंबर से भी ज्यादा। इन खलूफ फमिस्साइम अतयब इंदल्लाह मिन रीहिल मिस्क, सही बुखारी हदीस नंबर 1894, मुस्लिम 1151। والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم اطيب عند الله عز وجل يوم القيامه من ريح المسك। इसी तरह से रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया है कि रोजादार आदमी अपने रोजे के जरिए से जहन्नम की आग से बचता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजेदार के लिए जन्नत का एक स्पेशल दरवाजा तैयार करके रखा है, रोजेदार के अलावा उस दरवाजे से कोई नहीं दाखिल होगा। सही बुखारी की 1896, सही मुस्लिम की 1152 नंबर की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन फिल जन्नत बाबन युकालु लहु अर्रयान यदखुलु मिन्हु अस्साइमून यौमल क़ियामा, जन्नत का एक दरवाजा है, रैयान कहा जाता है, क़यामत के दिन रोजेदार उसमें दाखिल होंगे। ला यदखुलु माहुम अहदुन गैरहुम युकालु अयन अस्साइमून, रोजेदार दुनिया में अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए भूखे और प्यासे दिन भर रहने वाले कहाँ हैं, आ जाएं, स्पेशल गेट से दाखिल हो जाएं। फयदखुलून मिन्हु फइदा दखल आखिरहुम उगलिक फलम यदखुल मिन्हु अहद, जब तमाम के तमाम रोजेदार मुवहिदीन शिर्क से पाक दाखिल हो जाएंगे तो दरवाजा बंद कर दिया जाएगा, फिर कोई दाखिल नहीं होगा। नंबर 5,
अल्लाह रब्बुल आलमीन रोजेदार मुवहिदीन को जहन्नम की आग से दूर कर देगा। सही बुखारी हदीस नंबर 2840, सही मुस्लिम हदीस नंबर 1153। अबू सईद खुदी रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله الا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا। अल्लाह की रजा, अल्लाह की खुशनूदी और अल्लाह रब्बुल आलमीन की पसंदीदगी के लिए जो एक दिन का रोजा रखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम की आग से 70 साल की दूरी पर कर देता है। अल्लामा कुर्तुबी बयान करते हैं कि सबीरुल्लाह ताअतुल्लाह अल्लाह की इताअत का नाम है। फल मुरादु मन साम कासदन वजहल्लाह, जो रोजा अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए रखा, उसको ये अजीम तरीन मकाम और मर्तबा मिला कि जहन्नम की आग से 70 साल दूर हो गया, जन्नत उसका मुस्तकर बन गया। फतहुल बारी इब्न हजर 2840। और रोजा दुनिया में तो ढाल है बेहयाई और मुनकरात से रोकने के लिए, लेकिन जानते हैं आखरत में किस चीज से ढाल है? चुनांचे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सियाम जुन्ना, अस्सियाम जुन्ना। सही है, इनकी रिवायत है कि रोजा ढाल है। मुसनद अहमद और नसाई में उस्मान बिन अबिल आस का बयान है, समयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, अस्सियाम जुन्नतुन मिनन नार, रोजा जहन्नम की आग से ढाल है। जुन्नत अहदकुम मिनल क़िताल, जैसे मैदान कारजार में आदमी ढाल से वार को रोकता है, रोजेदार जहन्नम की आग से रोजे के जरिए से रोकता है अपने आप को। सही तरगीब 967। रोजा गुनाहों और खताया के मिटाने का वसीला है और जरिया है। सही बुखारी हदीस नंबर 525 है, सही मुस्लिम 144। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फितनतु रजुल फी अहलिही व मालिही व जारिही तुकफ्फिरुहा अस्सला वस्सियाम वस्सदका वल अम्र बिल मारूफ वन नहीं अनिल मुनकर। ये गुनाहों का कफारा रोजा है। इसी तरह से रोजेदारों खुश हो जाओ, तुम्हारा रोजा, तुम्हारा भूखा और प्यासा रहना कयामत के दिन तुम्हारे लिए बाइस शफात होगा। चुनांचे अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस बयान करते हैं, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सियाम वल कुरान यशफान लिल अब्द यौमल कियामा, रोजा और कुरान दोनों के दोनों कयामत के दिन आदमी के लिए शफात करेंगे, सफारिश करेंगे। यकूल सयाम, रोजा कहेगा, ए रब्बी मनातु ताम शहवा, मेरे परवरदिगार मैंने इसको खाने और शहवत से रोक दिया था, फशफ़ईनी फीही, तो मेरी शफात, मेरी सफारिश इसके हक में कबूल कर ले। वह यकूल कुरान, और कुरान कहेगा, मनातु नौम बिल्लेल, मैंने रात में सोने से इसको रोक दिया था, रात में कुरान पढ़ा करता था, फशफ़ईनी फी, ए बारे इलाहा, तू मेरी शफात इसके हक में कबूल कर ले। काल फयुशफ़ान, तो दोनों की शफात कबूल कर ली जाएगी। मुसनद अहमद जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 174। शेख अल अल्बानी ने सही तरगीब 969 पर सही करा दिया है। मेरे भाइयों, दोस्तों और साथियों, रोजे के इतने सारे फजाइल हैं, अल्लाह हम सबको अपने फजल व करम से कमा हक़हु रोजा रखने की तौफीक अता फरमा, ताकि इन तमाम इनामात से रोजेदार सरफराज हो सकें, इज्जत करामत सरबलंदी के
हकदार बन सकें। अल्लाह तू ही तौफीक देने वाला है। वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला,